चलो मैं दुकान पे जल्दी से चलूं। अरे यार अभी तो मेरी सामान गिर गई होती। चल मेरे घोड़े। अरे ये क्या गिरा है? देखूं तो मैं इसे। ये जरूर ही मिंटू दुकान वाले का ही गिरा होगा। चलो इसे मैं खोल कर देखती हूँ इसमें क्या है। अरे ये तो खाने वाला ब्रश है। नहीं, इस पर ये रख कर देखती हूँ। अरे भक, ये तो बेकार है। चलो मैं इससे मिंटू को बेवकूफ बनाती हूँ, जो यहाँ से मैं इस पर नमक रख कर लेकर चलती हूँ। अरे वाह भगवान जी, मैं तो अपनी दुकान पर आ गया। अब चलो मैं अपनी सामान को जल्दी से लगा देता हूँ। अरे मिंटू जी, ये देखिए आपकी सामान नकली निकल गई। ये कैसे तुम कह रही हो कि मेरी सामान नकली है? तुम नहीं मान रहे हो तो लो, इसे तुम खाकर देख लो। लाओ, अच्छा देखूं तो मैं इसे खाकर। अरे यार ये तो नमक है। कब इसे तुम ले गई थी? मैं तो इसे अभी शाम को ही तो ले गई थी। चलो ठीक, मैं तुम्हें इसके बदले अंडे वाली जली दे देता हूँ, पर इनसे कहो कि जल्दी से लाइक कर दे। ठीक है, ये सभी मेरे दोस्त लाइक कर देंगे। अब मैं चलती हूँ।